बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज रात से सोमवार 29 जुलाई और आने वाले मज़ीद 6 से 7 रोज़ के दौरान भी मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में जारी रहने वाली तूफ़ानी मानसून बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर दें, बहुत शुक्रिया। पिछले 24 घंटों में सबसे ज़्यादा बारिश इस्लामाबाद में 84, गुजरात 52, सियालकोट 47, मंडी बहाउद्दीन 35 और रावलपिंडी में 31 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। जबकि आने वाले 24 घंटों के दौरान अचानक से मुल्क भर में मानसून बारिशों की शिद्दत और फैलाव में तेज़ी से इजाफा होगा, जिसकी वजह से इंशाअल्लाह हब्स और गर्मी की शिद्दत में भी कमी आएगी। महकमे मौसमियात के मुताबिक आज रात से सोमवार 29 जुलाई और आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान, पंजाब समेत सूबा सिंध के ज़्यादातर इलाकों में भी गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान भी है। खुसूसन कराची समेत सिंध और पंजाब, कश्मीर, बालाई खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क के बालाई इलाकों में कहीं 50 से 100 मिलीमीटर और बाज़ इलाकों में 100 मिलीमीटर से ज़्यादा तूफ़ानी बारिशों का इम्कान भी है। नाज़रीन, नोट फरमा लें कि मानसून बारिशों का ये लंबा सिलसिला इंशाअल्लाह आने वाले 10 से 12 रोज़ तक मुल्क भर में वक्फे से जारी रहेगा। इस दौरान मुल्क भर में किसी दिन बारिशों की शिदत और फैलाव में ज़्यादा इजाफा होगा तो किसी दिन बारिशों की नौइयत हल्की से दरमियानी शिदत की रहेगी। जबकि शुमाल मशरकी पंजाब, कश्मीर, बालाई खैबर पख्तूनख्वा और कराची समेत मुल्क के मुख्तलिफ बालाई और बाज़ जनूबी इलाकों में भी शदीद बारिशों से सैलाबी सूरत हाल का ख़तरा होगा। तमाम सूबों, इलाकों और शहरों के मौसम पर तफसीली बात की जाए, जहाँ बारिश का इम्कान है तो आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान कराची, हैदराबाद, बदेन, ठट्ठा, मीरपुर खास, नवाबशाह, सखर, लाड़काना, जैकबाबाद, सांगड़, दादू समेत सूबा सिंध के ज़्यादातर इलाकों में, कोयटा, सिब्बी, कोहलू, ग्वादर, पसनी, खुजदार, रसबेला समेत बलोचिस्तान के 80% से ज़ायद अजला में, पिशावर समेत सूबा खैबर पख्तूनख्वा के तकरीबन तमाम अजला में और कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, हफ्साबाद, अटक, झेलम, चकवाल, फैसलाबाद, सरगोदा, मियांवाली, साहिवाल, मुल्तान, डीजी खान और बहावलपुर डिवीजन समेत सूबा पंजाब के ज़्यादातर अजला में भी गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ बारिश और बहुत सारे इलाकों में 100 मिलीमीटर से ज़्यादा शदीद बारिशों का इम्कान भी है। बदलवर्स अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कॉमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।